बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको पता है कि पाकिस्तान की तीसरी और नई एयरलाइन एयर सियाल पाकिस्तान में अपना फ्लाइंग ऑपरेशन का आगाज़ करने जा रही है और इसका जो पहला एयरप्लेन था एयरबस 320 वो कराची में लैंड किया गया। अभी जब इसका दूसरा जहाज़ आ रहा है तो सबके ज़हन में यही सवाल है कि ये जहाज़ कहाँ लैंड करेगा, और सब लोग यही पूछ रहे हैं कि पहला जो जहाज़ था वो सियालकोट एयरपोर्ट पे क्यों लैंड नहीं किया गया। तो इस सब की वजह आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम में मिल सके। ये आपके सामने जो तस्वीर चल रही हैं ये सियालकोट एयरलाइन एयर सियाल के दूसरे जहाज़ की हैं। एयर सियाल ने अपना जो मैप बता दिया है कहाँ पे वो ऑपरेट करेंगे, वो भी आपके सामने है कि वो कराची से ऑपरेट करेंगे। कराची से उनका जो ऑपरेट होगा सियालकोट, पेशावर, लाहौर और इस्लामाबाद होगा। जो पहला एयरक्राफ्ट लेके आने वाला पायलट था उसके ट्वीट के मुताबिक जो दूसरा एयर सियाल का एयर बस है वो अमेरिका से अपनी परवाज़ शुरू कर चुका है और इस मरतबा उस जहाज़ की जो मंजिल होगी वो कराची नहीं होगी। इस जहाज़ की मंजिल क्या होगी वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, और जो लोगों के सवालात थे कि सियालकोट में जहाज़ क्यों नहीं उतारा गया उसके जवाबात भी आपको इस वीडियो में मिलेंगे, तो वीडियो को एंड तक देखें। तो ये उन सब लोगों के लिए खुशखबरी से कम नहीं होगी जो सियालकोट के हैं और अपनी इस एयरलाइन पर फ़ख्र महसूस कर रहे हैं। उन सबको बताते चलेंगे जो एयर सियाल का दूसरा जहाज़ है, एयर बस सेकेंड है, वो और किसी एयरपोर्ट पे नहीं बल्कि सियालकोट एयरपोर्ट पे ही लैंड करेगी। तो उन सबको एक बार फिर से मुबारकबाद देते हैं और देखते हैं कि जब जो तीसरा जहाज़ है एयरबस A320 का, जो कि 15 दिसंबर से पहले आ जाएगा। 15 दिसंबर को एयर सियाल ने अपनी परवाज़ स्टार्ट करनी है, उससे पहले तीनों जहाज़ पाकिस्तान में होंगे। तीसरा जहाज़ किस एयरपोर्ट पे आता है उसकी इन्फॉर्मेशन भी हम आपको वक्त से पहले देंगे। तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करिए। थैंक यू सो मच।